So today we are going to start with a elementary chapter of 11th biology, that is movement and locomotion. We will be focusing on the page number 303 304 305 of NCERT. So let us start with the something that is very interesting. But highly question-yielding topic, that is locomotion and movement. Now we will be focusing our total discussion on a particular segment of our skeletal muscle. Before you go down, let us have key before going down to this structure. Let us have what are the basic properties of this skeletal muscle. Number one, based on appearance, they are striated or stripped muscle. Okay, next one. Based on nature of regulation of activity, these muscles are voluntary. They are totally under control of your will. Lastly, based on function. So since we are dealing with these skeletal muscles, you should have a basic idea that they are closely associated with skeletal system. So they are concerned with change of body posture, as well as they are responsible for movements that brings locomotion. So these two are very basic, but yet they are frequently asked in the questions. Next one, let us have a brief account of the structure of the skeletal muscle. Is this so? Okay. Look. लोकोमोशन मोमेंट तो परहैप्स जहां तक मुझे लगता है रादर द टॉपिक दैट इज गिवन शुड बी मोमेंट इन लोकोमोशन बिकॉज अ मोमेंट कैन ब्रिंग अबाउट द लोकोमोशन कोऑर्डिनेटेड मोमेंट विल ब्रिंग अबाउट द लोकोमोशन इट इज नॉट अ लोकोमोशन दैट ब्रिंग्स अबाउट द मोमेंट सो यू शुड हैव अ मोमेंट कैन बी ऑफ टू टाइप्स. It can be simply a movement, say raising up of arms, catching a ball. Now this is basically a body part. This is my body part. When I pull up my legs, this is movement. But when these body parts coordinates, when the movements of these parts coordinate, and I start to walk, I start to swim, I start to run, then this is bringing about the locomotion. So you should have a basic frame of mind that there are some movements
There are some movements which occurs in an isolated manner. These movements are not bringing about the locomotion. But there are certain movements which coordinates, or which when occur in a coordinated manner, they bring about the locomotion. You can't have moving up of arms can bring about your walking. The movements of the arms of our upper limbs along with the coordinated movements of your lower limb carries out your locomotion. Okay, so we'll come down with the structure, that is a very important one. Now see, when I say they are associated with or attached with our skeletal system, let us consider this is my bone. This is my bone. So, and perhaps you must be knowing that if a muscle is attached to a bone, then there is the connective tissue which holds the muscle and the bone together is termed as the tendon. Okay, so let us suppose this is the tendon. Okay, and I will visualize or magnify the muscle. And now this is my muscle portion. Okay, now within muscle, when I cut the transverse section, what I get? I get there are certain bundles like structure and these bundles like structure, or this is my bundle like structure. Now this individual bundles, this individual bundles are called as fascicles, or you can say it muscle bundles. Okay, now the connective, this middle in between portion of those bundles are actually a part of a connective tissue, and this connective tissue which is holding the bundles together is actually termed as fascia. Okay, so perhaps the basic structure is concerned, you will get on a transverse section, you will get numerous fascicles or muscle bundles, and those fascicles or muscle bundles are held together by the fascia. Now see this outermost lining, this is again of a connective tissue. Okay, and this is epimysium. Okay, now so enclosed within a epimysium is a numerous fascicles or bundles, and they are held together by the fascia. See, the blue dots which I have placed is of a individual muscle fiber, or you can say this is the smallest unit of this muscle, and these muscle fibers are actually muscle cell. Okay, now take out this one bundle. If I take out this one bundle, let us take out this one bundle. So I'll get to have this one, and within this fascicles I'll be having muscle fibers. Now this is the lining again of a connective tissue, and this lining is called as perimysium. Again you see some connective tissue are there around the muscle fibers. Okay, so when I take out this, there will be connective tissue around here.
also. And this connective tissue, which encloses the muscle fiber, is endomysium. Now these three terms are beyond your NCERT, but these are highly relevant. You should have this framework of your concept. So when I say there is a muscle, okay, within the muscle I have muscle bundles or fascicles. Okay, and within the fascicles or bundles I have muscle fiber. So this is a common point or a common question that can be asked. What is the anatomical unit of a muscle? The anatomical unit of a muscle is your muscle fiber. So I will write it down as anatomical unit of muscle. Okay, clear? Have a brief on it. This one is, let us complete the labeling. This one is my tendon. You can easily recall how it is. You might be accustomed with one channel, that is MTV. Just replace the V, add this D. You have muscle, this is bone, and this is tendon. So tendon actually connects this muscle with the bone. Okay. So this is my muscle framework. If I cut out the transverse section, the outermost area which I am getting is the epimysium, and I am getting numerous fascicles within the muscle in a transverse section, and those fascicles are actually enclosing the muscle fibers. Now get with the lining, epimysium is the outermost one, and then with the bundles are enclosed by the perimysium, and then the innermost one, that is the endomysium. These bundles are held together by a special connective tissue, and these connective tissue are termed as the fascia. Now, if I take one fiber out, so I have this line of framework within, when there is a muscle, if we cut this section, you will get a muscle bundle or fascicles. And within the fascicles, you have the muscle fibers. So we came down to a conclusion that muscle fibers are the anatomical unit of the muscle. Now, we'll get on with the structure of a muscle fiber. So we'll be starting with the most precise discussion, and you should be having an idea totally about this. Now let us draw a rough idea how this is going on. Let us suppose this is my one muscle fiber. Clear? So endomysium के अंदर तो ये outermost lining आ गई आपके muscle fiber की. ये समझे पहले तो चीज, ये plasma membrane होती है muscle fiber की. The membrane of a muscle fiber is termed as sarcolemma. Okay, now this is the cytoplasm of the muscle fiber. This is termed as the sarcoplasm. Okay, now next one, this muscle fiber, the single muscle cell, the single muscle fiber is actually equivalent to muscle cell. And when discussion comes to muscle cell, you should have an idea these muscle cells are actually syncytium. Now what actually syncytium means about? See, let us suppose there is one cell, or don't have this much bigger cell, let us suppose this is your cell. This cell undergoes karyokinesis, so its nucleus divides into two. So its nucleus divides, then there will be cytokinesis. So
By regulation, you should get these two types of cells. But what actually happens sometimes, that the karyokinesis is followed by the cytokinesis. Har samay nucleus division hoga. Uske baad cytoplasm bhi divide hoga. Lekin ye jo cells hain, they will fail to separate. Okay. So these cells will remain attached together. Okay. So we'll get this kind of condition. This type of conditions are referred as the syncytium. So syncytium, actually, you should recall this way. There is a karyokinesis followed by cytokinesis, but cells fails to separate. And this condition, in such cases, they are referred as the syncyte. Okay, clear? Because these are the terms you will encounter with the cardiac muscles as well as with the skeletal muscles. The smooth muscles are single individual units. Okay, now, so what I will get? In such cases, what you will do, you will refer that this muscle cell, since it is a syncytium, this muscle cell is a multinucleated. Again, a part of a question. Okay, so what I am getting? A single muscle fiber. The membrane is sarcolemma. The cytoplasm is sarcoplasm. And the single muscle fiber is a syncytium. What syncytium means, there will be a karyokinesis, there will be a cytokinesis followed by the cytokinesis, but the cells will fail to separate. This results in a syncytium condition. This syncytium condition, this results in a basically multinucleated, this results in a multinucleated condition within the muscle fibers. Okay, now this is over. You have gone through it? Yes. There can be another case, but in that case, what you were asking actually here, there may be a condition where there is a karyokinesis, but it is not followed by the cytokinesis. In such cases, you are not going to refer that as a syncytium. This is a free nuclear division. If the karyokinesis is followed by cytokinesis, but the cells fails to separate, that is a condition of a syncytium. If the karyokinesis is not followed by the cytokinesis, that is actually referred as the free nuclear division. Okay. Good. Okay. Now, coming down to what happens? These membrane, invaginates towards cytoplasm. Okay. These membranes invaginate towards cytoplasm. These are inward extensions. Inward extension of sarcolemma. These extensions are regarded as T-tubules. इसका इम्पोर्टेंस क्या है ये हम जब कॉन्ट्रैक्शन के पार्ट में आएंगे जब हम सेकंड पार्ट में आएंगे कॉन्ट्रैक्शंस देखेंगे तब इस पर बात करेंगे अब यहां पर एक इंपॉर्टेंट चीज देखिए मसल्स में स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम स्पेसिफिकली हम बात करना चालू करते हैं स्मूथ एंडो प्लाज्मिक रेटिकुलम ये मॉडिफाई होता है और ये मॉडिफाई होकर के एक इलॉन्गेटेड ट्यूबुलर स्ट्रक्चर में बन जाता है जिसे मैं कुछ ऐसा ड्रॉ करूंगा ठीक आप चाहें तो इधर से भी ड्रॉ कर लीजिए ठीक हाँ देखिए ये जो स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है जो मसल के सार्कोप्लाज्म में रहता है मसल फाइबर के सार्कोप्लाज्म में रहता है इसे नाम दिया जाता है सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम अब देखिए
ये जो सारकोप्लाज्मिक रेटिकुलम है कायदे से इनको हम एल ट्यूबुल्स कहते हैं। इनका एंड देखिए फूला हुआ है, स्वॉलन एंड्स होते हैं। ये जो स्वॉलन एंड्स होते हैं ये बड़े इंपॉर्टेंट हैं, क्योंकि इनके जो स्वॉलन एंड्स होते हैं इनको बोला जाता है टर्मिनल सिस्टर्नी। ये क्वेश्चन बनता है, व्हाट इज द इंपॉर्टेंस ऑफ टर्मिनल सिस्टर्नी? टर्मिनल सिस्टर्नी इज स्टोर हाउस ऑफ कैल्शियम। आप जब एनसीईआरटी के थ्रू जाते हैं तब आपको वहां पर एक लाइन लिखी हुई रहती है, सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम इज द स्टोर हाउस ऑफ कैल्शियम। हाउ सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम एंड विच पार्ट, दिस इज द करेक्ट एक्सप्लेनेशन। सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम का एक एक्सटेंशन होता है और वो एक इलोंगेटेड स्ट्रक्चर के फॉर्म में रहता है। उसका जो टर्मिनल एंड होता है वो स्वॉलन होता है, जिसको टर्मिनल सिस्टर्नी बोलते हैं, और ये स्टोरेज ऑफ कैल्शियम का काम करता है। मतलब इसके अंदर कैल्शियम स्टोर होता होगा। अब ये कैल्शियम जो होता है, यही कैल्शियम जो सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम के बाहर निकलता है, मतलब टर्मिनल सिस्टर्नी से बाहर निकलता है सार्कोप्लाज्म में, तब ये स्केलेटल मसल के कॉन्ट्रैक्शंस को रेगुलेट करने का काम करता है। तो एक चीज तो आपको यही समझ में आ गई, कौन सा आयन मसल कॉन्ट्रैक्शन के लिए सबसे इंपॉर्टेंट है, दैट इज बेसिकली कैल्शियम। ओके, सो दिस इज माय अनदर पार्ट, यू विल गेट अगेन अ क्वेश्चन ऑन इट, क्लियर? नाउ गेटिंग ऑन, आपको दो चीज और जाननी चाहिए, और वो ये है, देखिए अभी मैं पैटर्न पे नहीं आ रहा हूं, मैं अल्ट्रास्ट्रक्चर पर नहीं आ रहा हूं, अल्ट्रास्ट्रक्चर पर भी हम आएंगे, अभी हम बात करते हैं। देखिए मसल फाइबर के अंदर में आपको पता होना चाहिए रिजर्व फूड क्या होता है। तो रिजर्व फूड अगर लेंगे हम लोग, तो यहां पर चूंकि ये एनिमल सेल है इसलिए हम बात करते हैं यहां पर ग्लाइकोजन ही रहेगा। ओके नाउ जब आप बात करते हैं तो यहां पर एक इंपॉर्टेंट चीज है आपको ध्यान में रखनी चाहिए। देखिए यहां पर मसल फाइबर के अंदर में पिगमेंट्स भी प्रेजेंट रहते हैं। ये पिगमेंट मसल के अंदर में भी जो रहता है ये बेसिकली ऑक्सीजन बाइंडिंग पिगमेंट होता है, ऑक्सीजन बाइंडिंग पिगमेंट होता है, और इसकी ऑक्सीजन के लिए एफिनिटी बहुत ज्यादा होती है, इवन एज कंपेयर टू हीमोग्लोबिन भी ज्यादा होती है। ठीक है, तो ये ऑक्सीजन बाइंडिंग पिगमेंट, या आपको एनसीईआरटी में यही मिलेगा, दिस एक्चुअली इट इज अ ऑक्सीजन स्टोरिंग पिगमेंट, एंड दिस ऑक्सीजन स्टोरिंग पिगमेंट इज रिफर्ड एज द मायोग्लोबिन। दिस एक्चुअली इंपार्ट्स रेड कलर टू द फाइबर। ओके, सो दिस इज अनदर एस्पेक्ट यू नीड टू रिमेंबर। भाई अगर जो मसल फाइबर आपको लाल दिखता है तो लाल दिखने का बेसिक रीजन है मायोग्लोबिन, मतलब मायोग्लोबिन का ज्यादा होना आपको रेड अपीयरेंस देगा, मायोग्लोबिन का कम होना आपको व्हाइट अपीयरेंस देगा। मतलब हम आगे जाकर के ऐसे भी क्लासिफाई करेंगे कि देयर आर टू टाइप्स ऑफ मसल फाइबर। पहला किस बेसिस पर आपको पता होना चाहिए, तो यहां पर जब बेसिक उठाएंगे तो आप एक एस्पेक्ट में मायोग्लोबिन उठाएंगे, उसके अलावा आपको यह समझ में आना चाहिए मसल्स के अंदर में एनर्जी को जनरेट करने के लिए मसल फाइबर्स के अंदर में आपको माइटोकॉन्ड्रिया भी भरपूर मिलेगा। सो दिस इज माय माइटोकॉन्ड्रिया, क्लियर? माइटोकॉन्ड्रिया मतलब कौन सा रेस्पिरेशन? एरोबिक रेस्पिरेशन। माइटोकॉन्ड्रिया इज कंसर्न्ड विद द एरोबिक रेस्पिरेशन। मतलब साफ है एनर्जी किस फॉर्म में ये डिलीवर करेगा, कैटाबोलाइज करके एटीपी की फॉर्म में। दिस इज द यूनिवर्सल करेंसी ऑफ एनर्जी, दिस विल बी प्रोवाइडेड। तो मतलब साफ है मसल कॉन्ट्रैक्शन में कैल्शियम की जरूरत है, और दूसरी चीज है मसल कॉन्ट्रैक्शन करवाने के लिए आपको किसकी जरूरत है, एटीपी की जरूरत है, क्लियर?
एनर्जी कॉन्ट्रैक्शन के लिए एटीपी सेलिंग, कहने का मतलब ये आता है इसमें। इन चीजों में मैं आगे अगर देखूं तो पिगमेंट्स और इनके बाद एक चीज जो क्लियर होनी चाहिए, अंदर मसल के एनर्जी का रिजर्व भी अच्छा खासा रहता है। अब एनर्जी का रिजर्व कैसे आए, मतलब अगर कॉन्ट्रैक्शन चलते रहना है, आपको कॉन्ट्रैक्शन अगर कंटिन्यूसली चलाते रहना है तो आपको एनर्जी का रिजर्व लगेगा। एनर्जी का रिजर्व कौन प्रोवाइड करेगा, तो एनर्जी का रिजर्व एक खास कंपाउंड प्रोवाइड करता है, दैट इज क्रिएटिन फॉस्फेट। क्लियर, क्रिएटिन फॉस्फेट, मैं इसको शॉर्ट में सीके PO43 नेगेटिव लिख सकता, ठीक है। क्रिएटिन फॉस्फेट देखिए क्या करता है, समझेंगे यहां पर, मैं एक बहुत एलिमेंट्री आइडिया से होकर के गुजरूंगा, समझे। जब मसल कॉन्ट्रैक्शन होता है तो अभी मैंने बताया मसल कॉन्ट्रैक्शन रिक्वायर्स कैल्शियम एज वेल एज एटीपी एज अ सोर्स ऑफ एनर्जी। मसल कॉन्ट्रैक्शन के दौरान एक एटीपी हाइड्रोलाइज कर लीजिए, तो एक कॉन्ट्रैक्शन हो रहा है, एटीपी हाइड्रोलाइज होगा, क्या बनेगा, एडीपी प्लस इनऑर्गेनिक फॉस्फेट, ये एडीपी बन गया। अब देखिए आपका एक एटीपी यहां से खर्चा हो गया, वापस आपको अगर दोबारा कॉन्ट्रैक्शन कराना है तो आपको एटीपी का रिजर्व बना के रखना पड़ेगा। एटीपी का रिजर्व मैं बना के कैसे रख सकता हूं, तो देखिए क्या होगा, ये तो कॉन्ट्रैक्शन की बात हुई, ये होने के बाद कॉन्ट्रैक्शन जब होगा उसके बाद मसल रिलैक्सेशन में एंटर करेगा, तो रिलैक्सेशन के दौरान कैसा होगा, जो आपके पास एनर्जी का रिजर्व होता है क्रिएटिन फॉस्फेट, ये एडीपी, और देखिए क्या बन जाएगा, एटीपी और क्रिएटिन। दिस रिएक्शन इज एक्चुअली रिवर्सिबल, कि वापस जब क्रिएटिन को रिजर्व के तौर पर बनाए रखना है तो क्रिएटिन फिर से एटीपी से रिएक्ट करके वापस ये रिएक्शन दे देगा। क्रिएटिन का काम क्या है, क्रिएटिन एनर्जी का रिजर्व है, तो वो एटीपी के स्टोर को बनाए रखने का काम करता है, क्रिएटिन फॉस्फेट का काम, एनर्जी के रिजर्व को, एनर्जी के स्टोर को, एनर्जी का इमीडिएट फॉर्म ऑफ यूसेज फॉर्म जो होता है दैट इज द एटीपी, तो उसको बनाए रखने के लिए क्रिएटिन फॉस्फेट होता है। क्लियर, मतलब साफ है, अगर ये अगर एटीपी डिप्लीट हो जाए, एटीपी अगर डिप्लीट हो जाता है, ध्यान देंगे कि आपको रिलैक्सेशन के टाइम में भी क्या चाहिए, रिलैक्सेशन में आप देखिए क्या चाहिए आपको, क्रिएटिन फॉस्फेट प्लस एटीपी, आपको एटीपी प्लस क्रिएटिन आ रहा है, ओके। मतलब ये ध्यान में रखेंगे, मसल के कॉन्ट्रैक्शन रिलैक्सेशन दोनों के लिए एटीपी चाहिए, एटीपी टूटेगा एनर्जी देगा तो कॉन्ट्रैक्शन होगा, लेकिन जब वो वापस रीजनरेट होगा तब रिलैक्सेशन होगा। क्लियर बात समझ में आ रही है, ये चीजें आपको ध्यान में इसलिए रखनी है कि आपको कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स आते हैं, जैसे हम टेटानस की बात करते हैं, जब हम फटिंग की बात करते हैं, तब ये कंसेप्ट पे आपको थोड़ा सा एक बेसिक एलिमेंट्री आइडिया रखना चाहिए। क्लियर, क्लियर है, ओके। नाउ हम आगे बढ़ते, हम यहीं से टाइप ऑफ मसल फाइबर देखते, फिर अल्ट्रास्ट्रक्चर के ऊपर बात करेंगे हम। तो जब हम मसल फाइबर के ऊपर बात करते हैं, मैंने आपको अभी बताया कि आपके पास मसल फाइबर को बांटने के भी तरीके हैं, किस किस बेसिस पर मसल फाइबर को हम बोल सकते हैं भाई कि मसल फाइबर को डिवाइड करने का एक बेसिस ये रहता है कि मायोग्लोबिन का कंटेंट कितना है, मसल फाइबर को दूसरा बेसिस ये रहता है सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम की क्या स्थिति है, और तीसरा बेसिस ये रहता है कि माइटोकॉन्ड्रिया की क्या स्थिति है। अब आपको तीन चीजें याद रखनी है, मायोग्लोबिन ज्यादा हो, माइटोकॉन्ड्रिया ज्यादा हो, एम और एम दोनों ज्यादा हो, मतलब मेरे पास समझिए तीन बेसिस हैं, तीन क्राइटेरिया हैं। एक क्राइटेरिया है मायोग्लोबिन का कंटेंट, दूसरा क्राइटेरिया मेरे पास है सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम का अमाउंट कितना है, और तीसरा मेरे पास है माइटोकॉन्ड्रिया
का नंबर या उनकी संख्या कितनी है। इन तीन बेसिस पर मसल फाइबर दो भाग में डिवाइड होता है। नाम जो इनके दिए जाते हैं वो मायोग्लोबिन कंटेंट के आधार पर है। एक मसल फाइबर होता है जिसको बोलते हैं रेड मसल फाइबर, रेड मसल फाइबर्स, और एक होता है जिनको हम बोलते हैं व्हाइट मसल फाइबर। क्लियर। अब एक चीज समझ जाइए, यहां एम और एम ज्यादा होता है, यहां एम और एम कम होगा, मतलब यहां पर मायोग्लोबिन कंटेंट हाई होगी तो यहां पर क्या हो जाएगी, मायोग्लोबिन की कंटेंट, मायोग्लोबिन कंटेंट लो हो जाएगी। दूसरी चीज, माइटोकॉन्ड्रिया, माइटोकॉन्ड्रिया यहां पर न्यूमरस है, माइटोकॉन्ड्रिया यहां पर फ्यू कम है, इनमें माइटोकॉन्ड्रिया बहुत कम होंगे। अब तीसरी चीज आती है कि आप बात करते हैं भाई कि सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम के ऊपर आप बोल रहे हैं, सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम की क्या स्थिति आएगी। अब ये समझिए, इनमें सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम कम होता है, इनमें ज्यादा होता है। तीन एनसीईआरटी टेस्ट आपके पास सवाल यहां से बनते हैं तो आपको क्लियर होना चाहिए कि एनसीईआरटी बेस्ड जब क्वेश्चंस होते हैं तो यहां पर चीजें आती हैं। यहां पर ध्यान दीजिए, माइटोकॉन्ड्रिया ज्यादा है, और अभी अपन ने देखा माइटोकॉन्ड्रिया कौन से रेस्पिरेशन में पार्टिसिपेट करता है, तो मतलब इनके लिए, इनमें जब भी कॉन्ट्रेक्शन होगा तो मेन सोर्स ऑफ एनर्जी कौन से रेस्पिरेशन से आएगी, एरोबिक रेस्पिरेशन से। और इनमें जब होगा तो चूंकि माइटोकॉन्ड्रिया कम है तो कुछ समय तक तो जब ये धीरे धीरे काम करेंगे तब तक तो माइटोकॉन्ड्रिया इस्तेमाल हो जाएगा, लेकिन जहां ये मसल तेजी से काम कर, ये फाइबर्स तेजी से काम करना चालू कर दिए, वहां पर अगर देखेंगे तो माइटोकॉन्ड्रिया चूंकि कम है तो ये तो कैपेसिटी क्रॉस करेगा, तब यहां पर क्या होगा, अब यहां पर करेंगे मेन मोडालिटी ऑफ एनर्जी क्या होगा, एनारोबिक रेस्पिरेशन होगा। ओके, और यहां पर पर्टिकुलरली आप बात करेंगे यहां पर ग्लाइकोलाइसिस होता है, तो और ये हमको पता है कि ग्लाइकोलाइसिस का एनर्जी यील्ड कम होता है, ग्लाइकोलाइसिस का एनर्जी यील्ड कम होता है, तो एनर्जी यील्ड कम होता है मतलब साफ है बहुत जल्द ये ऐसी स्थिति आएगी कि कॉन्ट्रैक्शन चलते जाएंगे, कॉन्ट्रैक्शन चलते जाएंगे, और कॉन्ट्रैक्शन अगर ये मानिए कॉन्ट्रैक्शन अगर ऐसा हो रहा है, यहां देखिए कि आपके पास रेड मसल फाइबर में इतना माइटोकॉन्ड्रिया होता है कि ये कॉन्ट्रैक्शन करते हैं क्योंकि इनके पास एटीपी का सोर्स बना हुआ रहेगा क्योंकि इनके पास माइटोकॉन्ड्रिया ज्यादा है, तो इनमें थकावट आने की संभावना कम होगी, दे आर लेस ससेप्टेबल टू फटिग। लेकिन यहां पर माइटोकॉन्ड्रिया कम है तो होगा ग्लाइकोलाइसिस से तो इतना नहीं होता, और ये जितना ज्यादा कॉन्ट्रैक्ट करेंगे चांस बनेगा दे विल बी लेस, दे आर मोर ससेप्टेबल टू फटिग, सो दे आर मोर ससेप्टेबल टू फटिग एंड दे आर लेस susceptible to fatigue. Clear? This is the basic thing that you should always have in your mind when you are discussing with the muscle fiber. और यही चीजें होंगी जब आगे हम लोग मसल कॉन्ट्रेक्शन के ऊपर बात करना चालू करेंगे तो हमको ज्यादा बेहतर समझ में आएगा। क्लियर? नाउ ओके, कैरी ऑन विथ राइटिंग। जैसे जैसे आगे बढ़ेगा वैसे वैसे आपको और थोड़ा इंटरेस्टिंग ये चीजें लगेंगी, क्योंकि आपको बेसिक चीज जो जहां पर आपको समझनी है, जहां जो सबसे एलिमेंट्री चीज होती है समझने की वो रहती है कैसे मसल कॉन्ट्रेक्शन कैरी आउट होता है, कैसे मायोसिन ऑर्गेनाइज है, कैसे एक्टिन ऑर्गेनाइज है, उस पर भी हम बात करेंगे। ओके, नाउ
वापस हम आते हैं और इन कंसेप्ट के ऊपर बात करते हैं। देखिए जब आप देखते हैं, अब हम जिस पार्ट पे आ रहे हैं, हम मसल फाइबर्स के या मसल के अल्ट्रा स्ट्रक्चर पर बात करेंगे। जब अल्ट्रा स्ट्रक्चर पर मैं बात करता हूं तो मुझे ये समझ में आता है एक्चुअली इनके अंदर में मसल के सार्कोप्लाज्म में और सार्कोप्लाज्म से पूरा घिरता हुआ वो ट्यूबुल और रेटिकुल का नेटवर्क रहेगा। इनके अंदर में कुछ पैरेलली अरेंज्ड कुछ स्ट्रक्चर्स हैं, ये ध्यान दीजिए। मसल की सेल की एक्सिस अगर यहां से जाती होगी, अगर मैं इसे लॉन्जिट्यूडनल एक्सिस मान के चलूं, तो ये एक्सिस से पैरेलली अरेंज है, आपस में पैरेलल है, एक्सिस से पैरेलल है, ये चीज ध्यान देंगे। एक्सिस में ही अरेंज होते हैं आपके बेसिक फाइबर्स, क्लियर ना? ध्यान दीजिए ये जो पैरेलली अरेंज स्ट्रक्चर्स हैं, इन पैरेलली अरेंज स्ट्रक्चर्स को मायोफिब्रिल्स या मायो फिलामेंट्स सिनोनिमसली कहा जाता है, मतलब आप दोनों में से कोई से भी टर्म्स को लेते हुए चल सकते हैं, क्लियर। अब एक बात करते हैं, इन पर एक टेक्निक ये भी ली गई और इनको पोलराइज्ड लाइट के थ्रू स्टडी किया गया, और पोलराइज्ड लाइट के थ्रू स्टडी करने पर यह समझ में आया कि एक्चुअली इनका अरेंजमेंट जब देखा और डिटेल में, तो कुछ प्रोटीन के डिस्ट्रीब्यूशन के कारण, शब्द पर ध्यान दीजिए मैं क्या बोल रहा हूं, प्रोटीन्स के डिस्ट्रीब्यूशन पैटर्न्स के कारण इन पे कुछ बैंड पैटर्न्स मिलते हैं, क्लियर। और मुझे क्या मिलता है कि जब जब मैं इनको और स्टडी करता तो मुझे देखिए कैसा पैटर्न मिलता, देखिए मैंने क्या क्या बोला है, मैंने बोला किसके कारण ड्यू टू किसके कारण, यस डिस्ट्रीब्यूशन पैटर्न ऑफ प्रोटीन्स के कारण क्या मिले हैं, क्या मिल गया इनके कारण, क्या मिला है मेरे को, ये मिला है। ये क्या है, मैं क्या दिखा रहा हूं कि भाई कुछ बैंड्स हैं जो अल्टरनेटिवली अपने आप को अरेंज करते हैं, तो आपको एक अल्टरनेटिवली अरेंज्ड बैंड्स मिलेंगे, क्लियर। ध्यान दीजिए जिसको मैंने ब्लैक से बनाया है ये कहलाता है ए बैंड, या इसको कहते हैं डार्क बैंड, दिख भी रहा है डार्क आपको कलर से, ये ऑब्वियसली आपको समझ में आ जाएगा। ए वर्ड लगा है तो यहां पर एक जर्मन टर्म्स आते हैं, हम टर्म्स के डिटेल में नहीं जाएंगे क्यों ए लगा है, बट इनको एनाइसोट्रॉपिक कहा जाता है। और यहां पर देखिए आपको जहां पर दिख रहा है खाली वाइट, ये बेसिकली है आई बैंड, आई बैंड को हम कहते हैं लाइट बैंड, और आई को यहां पर कहते हैं आइसोट्रॉपिक, क्लियर है। ये जो अल्टरनेटिव पैटर्न मिलते हैं आपको जो बने हुए हैं, मैं बार बार बोल रहा हूं डिस्ट्रीब्यूशन पैटर्न ऑफ प्रोटीन, कितने प्रोटीन, दो प्रोटीन्स के कारण ऐसा डिस्ट्रीब्यूशन पैटर्न मिलता है।
और वो जो दो प्रोटीन जिनके कारण ऐसा डिस्ट्रीब्यूशन पैटर्न मिलता है, एक प्रोटीन है मायोसिन और एक प्रोटीन है एक्टिन। क्लियर? ध्यान देंगे यहां से अगर अब आपको रिलेट करना है, क्लियर, आई बैंड एक्टिन के पैटर्न के कारण है और ये जो ए बैंड्स हैं, दीज ए बैंड्स आर ड्यू टू मायोसिन। क्लियर? चलिए इन चीजों को और अपन ध्यान से देखते हैं कि यहां पर स्ट्रक्चर को और कैसे स्टडी किया जाए, फिर मैं आपको बताता हूं कि इसमें अब सार्कोमेयर कैसे देखें। हो गए? ओके। मैं क्या करता, अभी हम इसे पढ़िए फिर मैं आपको बताता कि सार्कोमेयर को आप बनाते कैसे। अपन को क्या मिला, हमको बराबर इंटरवल पे, बराबर डिस्टेंस पे हमको ऐसा चीज हमको मिल रहा है, हमने इसको आई बोला है, इसको ए बोला है, फिर आई है, फिर ए है, तो अल्टरनेटिव है, देखिए एक ए है और एक ए के आजू बाजू क्या है, आई है। ठीक, फिर देखिए ए है आजू बाजू आई है, ए है आजू बाजू आई है, फिर यहां पर भी वही है और आगे भी चलता जाएगा। ये अल्टरनेटिव पैटर्न पूरे लेंथ ऑफ दी, मतलब ये मायोफिब्रिल जो है यहां से अगर लेंगे, यहां से अगर इसको अगर ऐसा अरेंज करेंगे, यहाँ पर कहीं पर इसका ए आएगा, ये आया, ये आया, ये आया, क्योंकि इनके अंदर प्रोटीन है। देखिए कुछ ऐसा बन रहा है, तो जब मैं इस पर देखता हूँ सबका ए नीचे आता है, सबका आई एक दूसरे के ऊपर आता है, ऐसा पूरा फाइबर्स में ऐसे ही अरेंजमेंट रहता है। क्लियर? ना क्या होता है, देखिए कि आई बैंड के बीचों बीच इस आई के लिए या इस आई के लिए कहीं पर भी लीजिए, ये ले लिया मैंने रेड से ड्रॉ किया है। आई बैंड के बीचों बीच एक आपको रेड कलर की हमने लाइन बनाई, ये एक्चुअली एक इलास्टिक मेम्ब्रेन होती है और इस इलास्टिक मेम्ब्रेन को हम लोग जेड लाइन या जेड डिस्क कहते हैं। तो आपको ध्यान रखना है कि एक ऐसी लाइन है जो आई बैंड को बाइसेक्ट करती है, उसको बीच से जाती है, बराबर में काटती है। तो देखिए दो बराबर भाग बट गए, ये हो गई आपकी जेड लाइन या जेड डैश। क्लियर? ए बैंड के बिल्कुल ऐसे ही, बीचों बीच अगर मैं जाऊंगा, तो ए बैंड के बिल्कुल बीचों बीच अगर मैं गया तो मुझे फिर से, लेकिन यहां पर इस बार एक लाइन मिलेगी। अभी ध्यान रखना है, आपने क्या बोला, आई बैंड में एक्टिन प्रोटीन प्रेजेंट है, वो आई बैंड का मेन कारण है। तो मुझे एक्टिन प्रोटीन के जो भी फिलामेंट्स होंगे या उनसे एसोसिएटेड जितने भी स्ट्रक्चर है उनको पकड़ के रखने का काम ये जेड लाइन का है। क्लियर बात आ रही है? Yes. यहां पर जितने स्ट्रक्चर्स को होल्ड अप कर रहा है वो ये कर रहा है, यहां पर जितने स्ट्रक्चर है उनको होल्ड अप ये करेगा। ठीक,
ऐसे ही जो स्ट्रक्चर्स हैं जो कि बिल्कुल यहां देखिए बीचों बीच है, मतलब साफ है, ए बैंड में अगर मायोसिन है तो मायोसिन को भी हेल्ड करके रखना पड़ेगा आपको, और यहां पर एक फाइब्रस मेम्ब्रेनस स्ट्रक्चर होता है, इसको हम कहते हैं एम लाइन। क्लियर है? ध्यान देने की चीज है, मैंने इलास्टिक बोला है, जेड जो है फ्लेक्सिबल होता है, आप इसको खींच सकते हैं छोड़ सकते हैं, ये रबर बैंड जैसा होता है, और बीच वाला जो पार्ट होता है, ये वाला पार्ट जो रहता है, जो ए बैंड वाले लोग हैं, इनको एक्चुअली दोनों साइड से ताकत से पकड़ के रखा गया है बीचों बीच। अगर मैं बीच में खड़ा हूं और ये दो अगर मायोसिन के फिलामेंट्स मेरे से निकले हुए हैं, मैं दो मायोसिन को मैं पकड़ के रखूंगा, तो मतलब साफ है ये कभी मूव नहीं करेगा क्योंकि ये रिजिड है, रिजिड स्ट्रक्चर से अब होल्ड अप है, लेकिन ये लोग मूव कर सकते हैं, दे आर लायबल टू मूव, दे आर अलाउड टू मूव, व्हाई दे आर अलाउड टू मूव, बिकॉज़ दे आर हेल्ड अप बाय द इलास्टिक मेम्ब्रेनस स्ट्रक्चर। क्लियर? दिस इज क्लियर फॉर एवरीवन? ओके, ये देखिए, ये आपको एक जेड मिला, ये आपको एक जेड मिला, इन दो जेड के बीच में दो सक्सेसिव जेड लाइंस, देखिए एक कोई जेड के बीच में आप बात नहीं कर रहे, दो सक्सेसिव जेड लाइंस के बीच में जो पार्ट आपको मिल रहा है इसको आप कहते हैं क्या? सार्कोमियर। क्लियर? The portion of myofibril between two successive Z line is known as सार्कोमिया। क्लियर है? एक आपने शुरू में देखा, देयर इज अ एनाटॉमिकल यूनिट ऑफ मसल, यू कॉल्ड इट एज अ मसल फाइबर। अब आपको यह ध्यान देना, देयर इज आल्सो अ यूनिट, आपने कैसा देखा, मसल मसल के अंदर में मसल फेसिकल बंडल, मसल फाइबर, मसल फाइबर के अंदर में मायोफिब्रिल, मायोफिब्रिल में सार्कोमिया। दिस इज दी functional unit of contraction. Okay, now मैं क्या करता, इधर हटा दीजिए आप, इनको सबको भूल जाइए, अब आपको ये देखना है और ये समझना है कि इन लोग कैसे हैं। तो देखिए मैं क्या करता, इसको मैग्नीफाई करता, इसको मैग्नीफाई कीजिए, जूम कीजिए, सबके पास एक अच्छा खासा आज की डेट में एंड्रॉइड फोन होता है, ये कैमरा क्वालिटी सबकी बढ़ चुकी है, तो एक काम कीजिए, इसको कैमरा से ही अपने जूम करके देखिए कितना जा सकता है, कैमरा से आप जूम करेंगे तो देखिए मैं क्या करूँगा, पहले जेड लाइन ले लीजिए, ये देखिए एक जेड लाइन आ गई, फिर क्या करूँगा, इधर देखिए एक जेड लाइन आ गई, ठीक, देखिए क्या है। अब मेन चीज पर आते कि देखिए ये दो जेड लाइन आ गई, ये जेड लाइन फ्लेक्सिबल है, इलास्टिक मेम्ब्रेन है, ये मूव कर सकती है, ये जेड लाइन क्या करती है, ठीक सिमिलरली वहां से भी लीजिए, ठीक ना,
ही आ गया आपका। देखिए जो मैंने बनाया है वो यही बनाया है, ये बीच में आ गया, ये आपका हो गया, इसी को आप कहते थे ए बैंड, तब भी मैंने बोला एक ए के बाजू में दो आई, एक ए के बाजू में दो आई, ये आई आ गया, ये आई आ गया, क्लियर, ये रेड लाइन आ गई। हमने क्या बोला कि बीच जो बीच इसको हेल्ड अप करके रखा है किसी ने, इनको भी पकड़ के रखा है, ये हो गई क्या आपकी एम लाइन, एम लाइन रिजिड है, जेड इलास्टिक है, क्लियर। अब ध्यान दीजिए, एक मैंने नॉर्मल कंडीशन बनाई है, यहाँ पर ध्यान दीजिए, देखिए ये वाला क्वेश्चन आपको पतले पतले ब्लैक दिख रहे हैं, वो हमने पतले ही बनाए हैं, क्यों बनाए हैं आप ये समझे, क्योंकि ये जो पतले वाले आपको आई बैंड में दिख रहे हैं इनमें किसके कारण थे ऐसा, ये एक्टिन में प्रेजेंट होगा, इनको आप कहते हैं क्या थिन मायोफिलामेंट्स, और ये जो मोटा मोटा रॉड मैंने बनाया है बल्क में ऐसा, ये बेसिक अगर देखूंगा तो इनको मैं बोलूंगा क्या थिक मायोफिलामेंट्स, क्लियर। अब ध्यान दीजिए, ये अगर रेस्टिंग कंडीशन का दो जेड के बीच के आपको पार्ट क्या बोलते हैं, इस डिस्टेंस को आपने क्या बोला, ये क्या कहलाता है, यस वेरी गुड, इसको अपन क्या बोलते हैं सार्कोमियर। इस सार्कोमियर में आपको देख के एक चीज समझ में आ रही है कि ये अगर नॉर्मल कंडीशन का है तो इसमें देखिए थिन वाले जो है, थिन वाले जो है यहां पर देखिए थिन और थिक में ओवरलैप है, क्लियर है, बिल्कुल ठीक है, यहां पर भी देखिए थिन और थिक में ओवरलैप दिख रहा है, दिस इज दी ओवरलैप। सो यहां पर आप एक चीज बोल सकते हैं, नॉर्मल कंडीशंस में, अंडर नॉर्मल कंडीशंस, अंडर नॉर्मल कंडीशंस देयर इज सम डिग्री ऑफ ओवरलैप बिटवीन थिक एंड थिन मायोफिलामेंट्स, लेकिन उतना ओवरलैप करने के बावजूद देखिए बीच का ये एरिया ओवरलैप नहीं है, समझ में बात आ रही है कि भैया देखिए यहां पर आपके मायोसिन का है, ये ए बैंड है, ए बैंड की बाउंड्री देखिए यहां पर आई बैंड भी आ रहा है, यहां आई बैंड नहीं आ रहा है, थिन मायोफिलामेंट्स आ रहे हैं, एक्चुअली आई बैंड तो इतना ही है, आई बैंड यहां पर इतना ही है, तो यहां पर अगर बोलू देखिए सार्कोमियर को ऐसे भी बोल सकता हूं मैं, हाफ ऑफ आई प्लस ए प्लस हाफ ऑफ आई, हाफ ऑफ आई बैंड प्लस ए बैंड, फुल ए बैंड, वन फुल ए बैंड प्लस हाफ ऑफ आई बैंड, दिस विल गिव यू वन सार्कोमियर। यहां पर ध्यान दीजिए थिन मायोफिलामेंट्स आर ओवरलैप्ड, क्लियर। नाउ ओवरलैप होने के बावजूद सेंट्रल पोर्शन ऑफ द ए बैंड वेयर देयर इज अ नो ओवरलैप, देयर इज अ सेंट्रल पोर्शन इन द ए बैंड वेयर देयर इज अ नो ओवरलैप, सो दीस सेंट्रल पोर्शन, दीस सेंट्रल पोर्शन वेयर देयर इज अ नो ओवरलैप, सेंट्रल पोर्शन ऑफ व्हाट, ऑफ ए बैंड और थिक मायोफिलामेंट्स नॉट ओवरलैप, दिस इज कॉल्ड एज एच जोन, दिस पोर्शन सेंट्रल पोर्शन व्हेन देयर इज एन ओवरलैप दिस इज कॉल्ड एज एच जोन, सो व्हेन देयर इज अ मसल कॉन्ट्रैक्शन दिस इज, लेट अस कम टू एन एस्पेक्ट, दिस इज फ्लेक्सिबल, दिस इज फ्लेक्सिबल, let us suppose this is my flexible line, these are some projecting one, and on one side you have this kind of structure, so when there is a muscle contraction this is the normal condition, see there is a central portion which is not occupied, this is a zone and this is my thumbs are my z, these are flexible elastic, let us suppose this is normal, this happens actually during muscle contraction, this is contraction, what is actually disappearing and what is increasing, what I said
there is overlap, but still the central portion is empty. Central portion is not overlapped. So this is relaxation phase. When there is a, when you are going to visualize that zone, when the S zone is actually visualized, it is relaxation phase. S zone disappear, contraction. Okay. This line will move toward here. This line will move toward here. We are going to have it more precisely in the next following lecture. But still you should know. S zone agar maan lijiye iski chaudhai kam hoti dikh rahi hai. Matlab saaf hai contraction mila raha hai. कभी भी ए बैंड मतलब मायोसिन को मूव नहीं कराएंगे, क्योंकि मैंने पहले बोला मायोसिन जिस बैंड में है उसके सेंटर पार्ट में एक थिक लाइन रहती है, थिक स्ट्रक्चर है जो उनको पकड़ के रखता है, तो मूव नहीं करने देता, वो रहता है एम लाइन. तो इसलिए कभी ए बैंड या मायोसिन में कोई चेंज नहीं आएगा. जो चेंज आता है वो आई बैंड में ही आता है, क्योंकि उन दोनों को पकड़ के रखने वाला एक इलास्टिक मेम्ब्रेन होता है, इसलिए वो पास पे लाया जा सकता है. और कभी भी आप हर समय ध्यान रखें, कभी भी होगा दिस जेड लाइन इज गोइंग टू मूव हियर, दिस जेड लाइन इज गोइंग टू मूव हियर, ए इज नॉट गोइंग टू मूव. भैया वो बड़ा है, ताकतवर कहीं नहीं जाना चाहिए, ताकतवर कभी नहीं मिलेगा. वो अपने हनुमान जी की तरफ पैर जमा कर रही है, तो पैर हिलाने की कोशिश इन लोग करे, इन लोग मूव करेंगे, पतले दुबले हैं बेचारे, तभी देखिए थिन मायोफिलामेंट तो पतले दुबले हैं. और ये वाला थोड़ा अच्छा रिस्ट पुष्ट बलिष्ठ है, थोड़ा अच्छा बल्कि बॉडी वाला है, वो कभी नहीं मूव करेगा, और मूव ही नहीं कर रहा है. ये मूव कर रहे हैं, ये उसकी तरफ जाते हैं. जब ये उसकी तरफ जाते हैं, अगर मान लीजिए ये यहां गए, तो मैं क्या करूंगा, जेड लाइन का पोजिशन किधर आ जाएगा, जेड लाइन का पोजिशन कितना आ जाएगा, इधर आ जाएगा. और यहां पर जेड लाइन का पोजीशन किधर आ जाएगा, इधर आ जाएगा. अब ये देखिए क्या हो गया, इतना कम हो गया आई बैंड. अब आई बैंड इतना, पहले इतना था, अब इतना रहा. और थोड़ा अंदर लाइए, और अंदर आ जाएगा, और अंदर लाइए, और अंदर आइए. क्या बढ़ रहा है, क्या बढ़ रहा है, क्या बढ़ रहा है. बहुत इंपॉर्टेंट चीज याद रखिए, ओवरलैप बढ़ रहा है. तो जब आप बात करते हैं, ध्यान देंगे, ओवरलैप बिटवीन थिक एंड थिन मायोफिलामेंट्स इंक्रीज मींस देयर इज अ मसल कॉन्ट्रैक्शन. तो मसल कॉन्ट्रैक्शन होगा, क्या क्या होगा, मसल कॉन्ट्रैक्शन होगा क्या हो जाएगा, आई बैंड की विड्थ डिक्रीज होगी, ए बैंड कॉन्स्टेंट रहेगा, जेड जेड पास पास आ जाएंगे, तुम पास आ गए, क्लियर. एक सार्कोमियर का वेट क्या होगा, कम हो गया. हम बता दिए सार्कोमियर का, सार्कोमियर क्या है, ये जेड जेड कम कर दीजिए, बढ़ा दीजिए, कम कर दीजिए. तो सार्कोमियर भी यहां पर रिड्यूस होगा, लेकिन यहां और यहां पर एच जोन का वेट क्या होगा बताइए, इसकी भी चौड़ाई क्या होगी, पहले बहुत चौड़ा था, लेकिन जैसे जैसे उन लोग अंदर घुसना चालू करेंगे, इधर अंदर की तरफ आना चालू करेंगे, तो एच जोन का वेट भी क्या होगा, कम हो जाएगा. यहां पर ध्यान दीजिए, एम लाइन का भी अगर पूछता है तो वो भी कांस्टेंट होता है, वो भी कभी नहीं हिलता, ए बैंड कांस्टेंट रहेगा. आई बैंड की वेट मैंने दिखा दिया कम हो रही है. जब आई बैंड की विड्थ कम हो जाएगी, मतलब यहां से ये इधर आएगा, तो ये वाला इधर चला जाएगा. अभी देखिए क्या डिसअपीयर हो रहा है, ओवरलैप बढ़ रहा है, मतलब ओवरऑल फंडा क्या मुझे याद रखना है, ओवरलैप अगर मान लीजिए इंक्रीज हो रहा है, यहां ध्यान देंगे, मतलब कॉन्ट्रेक्शन. और कॉन्ट्रेक्शन के दौरान क्या चेंजेस आते हैं, कॉन्ट्रेक्शन के दौरान ये चेंजेस आते हैं, क्लियर है. नेक्स्ट लेक्चर में हम प्रोटीन्स के बारे में जानेंगे, कौन से प्रोटीन होते हैं, कैसा स्ट्रक्चर है, कैसे कॉन्ट्रेक्शन होता है, फटिक कैसे होता है, टेटेटेंस कैसे होता है, कंक्लूडिंग पार्ट होगा हमारा. उसके बाद हम नेक्स्ट पोर्शन की तरफ आगे बढ़ेंगे. थैंक्स अ लॉट.